नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका ए टू जेड कार सर्विस की इस वीडियो में। आज की इस वीडियो में गाड़ी की नॉइज के बारे में बात करेंगे। ये नॉइज बहुत ही कॉमन, मतलब आपको कहने से आप अगर अपनी गाड़ी में भी चाहें तो कोशिश करके चेक करके देख सकते हैं कि इस तरह का नॉइज है कि नहीं, और इसकी जो सोल्यूशन है वो भी हम आपको दिखाएंगे। तो पहले प्रॉब्लम जो है वो कस्टमर का कंसर्न क्लियर कर लेते हैं। गाड़ी में फर्स्ट जो कंसर्न है, गाड़ी को जैसे ही हम लेफ्ट या फिर राइट यू टर्न लेते हैं तो उस कंडीशन में इसकी एक्सेल से कट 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 करके ऐसा कुछ नॉइज होता है। तो दोस्तों, जैसा कि आपने देखा और सुना कि जो टक कट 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 ऐसा कुछ नॉइज हो रहा है, तो ये नॉइज होने का जो मेन रीजन है वो आपकी ड्राइव शाफ्ट से रिलेटेड रीजन है। अब ये अपना गाड़ी में अगर आप चाहें तो चेक करना, तो उस कंडीशन में आपको गाड़ी की जो स्टीयरिंग है उसको फुल लेफ्ट टर्न या फिर फुल राइट टर्न लेके फिर गाड़ी को एक्सीलेटर देके बस आगे बढ़ाना है। अब जैसे ही आप एक्सीलेटर देके गाड़ी की थोड़ा सा स्पीड बढ़ाएंगे तो उस कंडीशन में ये कट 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 करके अगर नॉइज होता है, तो इस कंडीशन में आपकी गाड़ी की जो ड्राइव शाफ्ट है 99% चांस है कि उसमें प्रॉब्लम है। तो इस गाड़ी का जो कंसर्न है वो मैंने चेक कर लिया। अभी इसको लिफ्ट अप करेंगे और उसके बाद आपको दिखाएंगे कि इसका जो एक्सेल है, अभी तक मैंने फिलहाल दिखा नहीं है, लेकिन चलिए देखते हैं क्या होता है। तो दोस्तों, जैसा कि हमने देखा कि गाड़ी में जो नॉइज हो रहा था टर्निंग कंडीशन में, तो उसके लिए मैंने गाड़ी को लिफ्ट अप कर दिया और इसकी अभी जो इंस्पेक्शन होगी वो आप राइट साइड की जो एक्सेल है उसको एक बार देखिए। ये जो बूट है वो पूरा कट हुआ कंडीशन में। ये बूट कट होने के कारण मतलब ये डैमेज है। अब दूसरा साइड एक बार पहले दिखा के आपको क्लियर करते हैं। ये जो लेफ्ट साइड वाला एक्सेल है या ड्राइव शाफ्ट है, ये देखिए बिल्कुल एकदम क्लियर है, इसमें कोई दाग या फिर कटिंग का कोई निशान नहीं है, तो इसमें बिल्कुल सही है। तो दोस्तों, इस तरह का जो राइट साइड का एक्सेल का ये जो अभी आपको कंडीशन दिख रहा है, ये होने का मेन रीज़न ये है कि ये किसी तरह से सूता उता या कुछ भी लग के ये कट गया है एक्सेल का बेलो। अब उस कंडीशन में गाड़ी तो रन किया है और उसमें पानी डस्ट जितने भी सारा धूल मिट्टी है वो सब इसके अंदर जाके इसकी जो अंदर की ग्रीस है, या तो वो ग्रीस बाहर निकल जाता है या फिर इसके अंदर डस्ट वगैरह ढूक के ये खराब हो जाता है। तो इस कंडीशन में आपका एक्सेल से जैसे ही आप गाड़ी थोड़ा सा टॉर्क ज़्यादा इसको ऊपर आता है, लोड आता है, तो उस कंडीशन में ये नॉइज़ करना स्टार्ट कर देता है। अब आपको इससे कैसे मतलब इसको रिपेयर करना है या फिर इसको चेंज करना है, ये आपके ऊपर डिसीजन है। आप चाहें तो इसको रिपेयर करना तो रिपेयर कर सकते हैं, या फिर अगर आप पूरा कंप्लीट यूनिट को चेंज कर देते हैं तो उस कंडीशन में भी ये आपके खुद के ऊपर डिपेंड करता है। अभी दोस्तों, हमने गाड़ी में नया जो एक्सेल है उसको लगा दिया है, क्योंकि कस्टमर ने नया एक्सेल के लगाने के लिए ही हम लोगों को परमिशन दिया है। तो ये एक एक्सेल का कंडीशन भी आप देख सकते हैं। इसकी बेलो वेलो सब इस तरह से रहने से अगर आप उसको रिपेयर भी करते हैं तो उसकी जो बेलो है वो कम से कम ये इस तरह से रिपेयर होगा। और सिर्फ बेलो चेंज करने से ही नहीं होता है, अंदर में भी ग्रीस वगैरह बहुत सारा कुछ रहता है, तो उसको भी ध्यान में रखना है। तो अब दोस्तों, गाड़ी का काम कंप्लीट होने के बाद मैं गाड़ी को रोड टेस्ट के लिए लेके आया हूँ। पहले जो हो रहा था, गाड़ी को लेफ्ट या राइट कोई भी साइड अगर आप टर्न करके उसकी एक्सीलेटर को जैसे ही ऐसा दे रहे थे तो गाड़ी से नॉइज हो रहा था कट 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 करके। अभी इसका जो काम होने के बाद देखिए कोई भी नॉइज मुझे मिल नहीं रहा है। तो दोस्तों, उम्मीद करते हैं कि आपको समझ में आया होगा कि इस तरह का जो प्रॉब्लम था वो एक्सेल चेंज करने से बिल्कुल सॉल्व हो जाता है। और आप चाहें तो आपका एक्सेल की जो कंडीशन है या फिर एटलीस्ट उसकी जो बेलो रबर वबर ये सब अगर कटा हुआ कंडीशन में रहता है तो उसको पहले चेक करके तुरंत चेंज करवा दीजिए, नहीं तो आगे जाके आपकी जो पूरा फुल कंप्लीट एक्सेल है शायद उसमें प्रॉब्लम हो जाए तो उसको रिपेयर करना या फिर चेंज करना पड़ जाए। तो उम्मीद करते हैं कि पूरा वीडियो जो है मैं पार्ट बाई पार्ट करके दिखाया, तो इसमें आपको हो सकता है कि पूरा क्लियरली नहीं समझ में आया, अगर लेकिन फिर भी अगर अच्छा लगे तो प्लीज लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा। थैंक यू।